तो फाइनली ढूंढ ही लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कक्षा 8 विज्ञान और उसका पाठ 13 कर रहे हैं। नाम है ध्वनि, आवाज। इसके हम प्रश्न उत्तर करेंगे। भाग 1 मैंने करवा दिया है, इस वीडियो में भाग 2 करने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। चलो प्रश्न उत्तर देखते हैं अभी। तो वैसे मैंने पाठ को अच्छे से करवा दिया था, मुझे लगता है आपको कोई डाउट नहीं बचा होगा पाठ से। और अगर पाठ समझ में आता है ना तो सब कुछ हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती। पहला प्रश्न आ रहा है, सही उत्तर चुनिए। ध्वनि संचारित हो सकती है। हमने जाना कहाँ कहाँ संचारित होती है। तो ये जो है इसको चाहिए माध्यम चाहिए, ठोस द्रव्य गैस कुछ भी हो, लेकिन माध्यम चाहिए। अगर माध्यम नहीं है, अंतरिक्ष के अंदर हमें आवाज सुनाई नहीं देती। क्यों नहीं सुनाई देती? क्योंकि वहां पे कोई माध्यम नहीं होता। ठीक है, तो यहाँ पे ये पूछ रखा है कौन किस किस में, ठोस द्रव्य और गैसों में। चौथा ऑप्शन रहेगा इसका। ठीक है, दूसरा आ रहा है, निम्नलिखित में से किस वाक्य ध्वनि की आवृत्ति सबसे कम होने की संभावना है? सबसे कम, ठीक है ना। छोटी लड़की की, छोटे लड़के की, पुरुष की, महिला की। देखो लड़कों और लड़कियों का मामला ऐसा होता है, लड़कियों की आवाज जो है तेज होती है लड़कों के कंपेयर में। मतलब आपने देखा होगा, अगर आप वीडियो देखते हो टीचर्स की, बहुत सारे टीचर्स होते हैं ना, अगर एक वो लड़की है मतलब महिला है वो टीचर, और एक तरफ में जो है मतलब पुरुष टीचर है, तो पुरुष टीचर की जो आवाज़ आपको मोटी लगेगी, वहीं पे महिला जो टीचर है उसकी आवाज़ पतली लगेगी। माइक में आपको साफ आएगी, बिल्कुल सही क्लियर आवाज़ आएगी। ठीक है, वो क्या होता है, क्योंकि उनकी जो आवाज़ है ना उनमें फ़र्क होता है, वो हम लोग बदल नहीं सकते, वो उनकी फिक्स होती है। उनकी जो आवृत्ति है उनकी आवाज़ की वो ज़्यादा तेज़ होती है हमारी कंपेयर में, पुरुषों के कंपेयर में। तो यहाँ पे छोटा बच्चा है तो छोटे बच्चे में आवाज़ वैसे ही कम होती है। तो यहाँ पे छोटे लड़के की आवृत्ति जो है सबसे कम होने की संभावना है। वैसे कभी कभी डिफेक्टिव पीस तो आ ही जाते हैं, है ना। तीसरा प्रश्न आता है, निम्नलिखित कथनों में सही कथन के सामने ट्रू या फॉल्स, ठीक है ना, मतलब सही गलत का चयन करना है। पहला आ रहा है, ध्वनि निर्वात में संचारित नहीं हो सकती। ठीक है, निर्वात होता है मतलब खाली जगह, निर्वात यानी कोई माध्यम जहाँ पे नहीं, अंतरिक्ष निर्वात बोलते हैं उसको। ठीक है, तो वहां पे क्या ध्वनि जो है यहाँ पे बोल रहे हैं वो पास, वो संचारित नहीं हो सकती। क्या सही बात है? बिल्कुल सही बात है यार। दूसरा आ रहा है, किसी कंपित वस्तु के प्रति सेकंड होने वाले दोलनों की संख्या को इसका आवर्तकाल कहते हैं। नहीं, उसको हम आवृत्ति कहते हैं, आवर्तकाल नहीं कहते, आवर्ती कहते हैं उसको। ठीक है, ये गलत बात इनकी। तीसरा आ रहा है, यदि कंपन का आयाम अधिक है तो ध्वनि मंद होती है। क्या? कंपन का आयाम, ठीक है, कंपन जो हो रहा है वो ज्यादा है तो क्या ध्वनि मंद होगी? आपको लगता है? अगर वो जो जो लहरें हैं वो ज्यादा बड़ी बड़ी उठ रही है तो वो जो है सुनामी कमजोर आएगी? नहीं ना, तो वो तेज आएगी। वो गलत बात है इनकी। तो ध्वनि तेज होगी ना कि कम। अगला आ रहा है चौथा, चौथा यहाँ, मानव कानों के लिए श्रव्यता की पारस प्रास 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज है। बिल्कुल सही बात है। ठीक है, अब आता है अगला, कंपन की आवृत्ति जितनी कम होगी तारतम्य उतना ही अधिक होगा। कंपन की आवृत्ति जितनी कम होगी, कम मतलब लहरें हल्की हल्की उठेंगी, ठीक है, तो वहां पे उसका तारतम्य उतना ही अधिक होगा। जब यार आवृत्ति कम है तो उसका तारतम्य भी कम होगा, आवाज भी कम आएगी, है ना। अब मैं धीरे धीरे बोल रहा हूँ तो आपको आवाज कम आएगी। ठीक है, अगर मैं तेज तेज बोल रहा हूं तो आपको तेज आएगी आवाज, ऐसा होता है ना। अब अगला आ रहा है, अवांछित या अप्रिय ध्वनि को संगीत कहते हैं। अप्रिय ध्वनि को संगीत कहते हैं? बुड़बक हो तुम, यहाँ पे इसको शोर कहते हैं हम। ठीक है, ये किताब वाले पागल हो गए हैं। ऐसे ट्रू फॉल्स हमारे लिए बहुत आसान है क्योंकि हमने पाठ को पढ़ा हुआ है, आपको पढ़ा भी दिया मैंने, आपको देखा हो तो आपने। अगला आ रहा है, शोर प्रदूषण आंशिक श्रवण असक्तता उत्पन्न कर सकता है। देखो शोर प्रदूषण जो है, शोर मतलब कानों के मतलब दिमाग खराब हो रहा है, ठीक है, आंशिक श्रवण असक्तता उत्पन्न कर सकता है, यानी कि दिमाग खराब, सुनने में खराबी कर सकता है वो। ठीक है, अगर ज्यादा देर तक सुनते रहो ना आपका दिमाग खराब हो जाएगा, चकरा जाओगे आप बिल्कुल। तो बात बिल्कुल इसकी भाई की सही है बिल्कुल। ठीक है, अब चौथा प्रश्न आता है यहाँ पे खालिस्तान भरने में। पहला आ रहा है, किसी वस्तु द्वारा एक दोलन को पूरा करने में लिए गए समय को हम क्या कहते हैं? क्या बोल रहे हैं? किसी वस्तु द्वारा एक दोलन को पूरा करने में लिया गया समय उसको हम आवर्तकाल बोलते हैं। ठीक है ना।
प्रबलता कंपन के खालिस्तान से निर्धारित की जाती है, कंपन के आयाम से, मतलब कितना ऊंचा है नीचा है, तो उससे जो है उसकी प्रबलता पता लगाई जाती है। आवृत्ति का मात्रक क्या है? हर्ट्ज, हमने बता दिया था। अवांछित ध्वनि को हम शोर कहते हैं। ध्वनि की तीक्ष्णता कंपनों की खालिस्तान से निर्धारित होती है। तीक्ष्णता किससे होती है? आवृत्ति से, कितनी दूर तक जाएगी, कितनी तेज होगी वो, तो वो आवृत्ति से पता लग जाता है। अब यहाँ पे एक सवाल दे रखा है आपके लिए, एक दोलन 4 सेकंड में एक दोलक, ठीक है ना, 4 सेकंड में 40 बार दोलन करता है। क्या? एक दोलक 4 सेकंड में 40 बार करता है दोलन, ठीक है ना, ये दोलन है और ये समय है, ठीक है ना। तो इसका आवर्तकाल तथा आवृत्ति ज्ञात करनी है हमें। आवर्तकाल बताना है और आवृत्ति बतानी है। देखो आवर्तकाल, देखो 40 दोलन को पूरा करने में कितना समय ले रहा है? 4 सेकंड, ठीक है ना। और वैसे ही जो है अगर आप देखोगे एक दोलन, हमने जाना ना आवर्तकाल क्या होता है, एक दोलन को पूरा करने में लिया गया समय। एक दोलन को पूरा करना है तो 4/40 कर दो, मतलब 1/10 है ना, तो 0.1, ठीक है, इतना हो जाएगा आपका। तो ये क्या है पता है आपको? देखो यहाँ पे टाइम है, समय है, हमने जाना ना समय होता है आवर्तकाल के, तो ये सेकंड होगी आपकी, ठीक है, सेकंड। तो अब जो है आगे देखते हैं, तो आवृत्ति, आवृत्ति क्या होती है? ये लहरें, ठीक है, कितनी सारी है, तो 4 सेकंड के अंदर 40 लहरें उठ रही हैं। 4 सेकंड के अंदर 40 लहरें उठ रही हैं। 1 सेकंड के अंदर होती है, जो होते हैं 1 सेकंड में जो होता है उसको आवृत्ति बोलते हैं। तो 40/4 तो 10, क्या आएगा? 10 हर्ट्ज आएगा, ठीक है ना। तो इनकी जो है देखो क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट सवाल आता है, सब कुछ आता है, कर लेते हैं, लेकिन जो इनके पीछे जो इकाइयां लगते हैं ना, HZ सेकंड, उसको भूल ही जाते हैं। उसकी वजह से टीचर नंबर काट लेता है, इसको मत भूला करो। 10 है, आपको पता है आवर्तकाल की इकाई क्या है? आवर्तकाल नहीं, क्या निकाल रहे थे हम यहाँ पे? आवृत्ति। तो आवृत्ति की इकाई क्या है? हर्ट्ज, तो 10 हर्ट्ज हो गया। यहाँ पे वैसे ही जो है दोलन को करने में समय लिया गया, तो समय निकाला है कितना? 0.1 सेकंड में, ठीक है, तो सेकंड निकाल दो, क्या जा रहा है अपना, तो है ना। अब वैसे ही 6ठा प्रश्न, एक मच्छर अपने पंखों को 500 कंपन प्रति सेकंड की औसत दर से कंपित करके ध्वनि पैदा करता है, कंपन का आवर्तकाल कितना होगा? देखो यहाँ पे क्या बताया है, कंपन 500 कंपन पैदा करता है 1 सेकंड में, ऐसा ही सवाल है, 500 कंपन पैदा करता है 1 सेकंड में, ठीक है ना। और अब जो 500 एक कंपन का निकालना है हमें, तो एक के लिए क्या होगा? 1/500 जो भी आएगा, ठीक है, उसको लिख लेना जो भी निकाल के, या फिर यहीं पे भी छोड़ दो 1/500 सेकंड, ठीक है। 7वां प्रश्न आ जाओ, निम्न वाद्य यंत्रों में उस भाग को पहचानना है जो ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपित होता है, ठीक है। ढोलक, ढोलक देखा है? देखो साइड में फोटो देखो, ढोलक ऐसा होता है। अब ढोलक के अंदर क्या होती है, एक मतलब पन्नी सी टाइट कर दी जाती है बिल्कुल, और उसके ऊपर टप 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 बजाते हैं। तो वो जो पन्नी सी है, मतलब तानित झिल्ली, झिल्ली बोलते हैं इन चीज़ों को हम हिंदी में, तो वो जो है वहाँ पे कंपन पैदा करती है, आवाज़ पैदा करती है। वैसे जो है सितार, सितार तार होते हैं ना, उसमें सितार का फोटो देखो, ऐसे टेंटेड वो 3 तार होते हैं, 3 या 4 कितने होते हैं, तो उसके मदद से आवाज़ पैदा होती है। वैसे ही जो है बांसुरी, बांसुरी में हम ऐसे ऐसे बोलते हैं ना, वो काना वाली बांसुरी, तो वो क्या होती है? वो आवाज़ से होती है, ठीक है ना, वायु स्तंभ। तो बांसुरी भी देख लो यहाँ पे। तो हमारे पास में 8वां प्रश्न आ रहा है, जिस जो है शोर और संगीत में क्या अंतर होता है? क्या कभी संगीत शोर बन सकता है? तो हाँ, बिल्कुल बन सकता है। मैंने आपको बताया था कि कब एक संगीत जो है शोर बन जाता है, जब हमें वो पसंद नहीं होता है, ठीक है। 9वां प्रश्न आ रहा है, अपने वातावरण में शोर प्रदूषण के स्रोतों की सूची बनाइए। क्या क्या शोर प्रदूषण के स्रोत? आपके आसपास फैक्ट्रियां होंगी, उनसे आवाजें आ रही हैं, कोई शादी हो रही है वहां से आपको वो फालतू के गाने बज रहे हैं जो आपको पसंद नहीं है, वो भी उनके लिए, तुम्हारे लिए शोर हो सकते हैं। उसके अलावा कोई स्पीकर बज रहे हैं, कुछ बज रहा है, ठीक है ना, टीवी चल रहा है किसी का, जो भी चल रहा है, ठीक है, वो सारी चीज़ें, बाइकें चल रही हैं, यातायात के साधन चल रहे हैं, वो सारे क्या है आपके लिए शोर हो सकते हैं, ठीक है। अब 10वां प्रश्न आ रहा है, वर्णन कीजिए कि शोर प्रदूषण मानव के लिए किस प्रकार से हानिकारक है। शोर प्रदूषण, शोर प्रदूषण से क्या होता है? दिमाग खराब होने लगता है, और बंदा जो जो सोच सकता था, जो योग्यता थी उसकी कुछ अच्छा करने की, वो खराब होने लगती है। सो मतलब अगर आप ऐसे मतलब पी पो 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 पी ऐसे इलाके में रहते हो जहाँ पे हॉर्न ही हॉर्न चलते हैं, तो आपका दिमाग खराब रहेगा, पूरा दिन आपका मूड नहीं रहेगा, खराब हो जाएगा बिल्कुल सब कुछ, है ना।
और इसके अलावा जो है यहाँ पे बता रखा है इन्होंने, इससे अनेक समस्याएं होती है, अनिद्रा, तनाव, चिंता, उच्च रक्तचाप, वैसे ही व्यक्ति के सुनने की क्षमता जो है खराब होने लग जाती है। 11वें पे आ जाओ। आपके माता पिता एक मकान खरीदना चाहते हैं, उन्हें एक मकान सड़क के किनारे पर और दूसरा सड़क से 3 गली पीछे, ठीक है, देने का, पीछे 3 गली छोड़कर देने का प्रस्ताव किया गया है। आप अपने माता पिता को कौन सा मकान खरीदने का सुझाव देंगे? तो आप लोग सोचोगे यार रोड के ऊपर लेते हैं अच्छा रहेगा, तो नहीं, ऐसा नहीं होता। रोड के ऊपर शोर ज़्यादा आएगा, पीछे लोगे तो ज़्यादा फायदा रहेगा, ठीक है। मैं तो अपने माता पिता को सुझाव दूंगा कि पीछे वाले पे लो, ठीक है। तो 12वां प्रश्न आ रहा है, मानव वाक्य यंत्रों का चित्र बनाइए और इनकी कार्यों की अपने शब्दों में व्याख्या कीजिए, ठीक है। वाक्य यंत्र का चित्र बनाना, चित्र देखो साइड में फोटो है, कोई हार्ड चीज़ नहीं है, ये आराम से आप लोग बना सकते हो। देखो ऐसे ही मुझे पता है आप लोग देखो बोर्ड भरा हुआ है, लेकिन पहले इसको साफ करते हैं और आपको बना के दिखाता हूँ, फिर नहीं तो बोलोगे भाई फोटो दिखा दिया और मतलब हम कैसे बनाए, अभी इसको हार्ड लग रहा है हमें तो बनाना। देखो बनाना सिखा देते हैं आपको, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, बस चित्र बनाना है और उसके कार्य की, और उसके बाद में इसके कार्य की अपने शब्दों में व्याख्या करनी है। देखो व्याख्या कैसे व्याख्या करते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा चित्र बना लेते हैं। चित्र के लिए आपको क्या करना है, एक ऐसे लेना है, ठीक है, यहाँ से जो है आपका ऐसे हो जाएगा और ऐसे, ठीक है ना, ऐसे करो, उसके बाद में ऐसे, ऐसे कुछ है ना, नहीं नहीं गलत हो गया थोड़ा सा, यहाँ से यहाँ पर से आएगा ऐसे, वैसे यहाँ पर भी इधर ले लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, ऐसे होगा ये। और इसके बाद में यहाँ पे आती है जो मैंने बताया था ना, जो ऐसा होता है, देखो ऐसे ऐसे वाली मसल बताई थी पार्ट के अंदर मैंने, कि ये जब एक इधर जाती है एक इधर जाती है जब कोशिका, तो ये मिलने से आवाज़ बनती है, वो यहाँ पे होती है, ठीक है ना, ऐसे, ठीक है। और उसके बाद में जो है ऊपर ऐसी कवरिंग से होती है, ये होता है आपका पूरा। और इसके बाद में यहाँ पे भी बना रखा थोड़ा सा, देखो इजी होता है, ज़्यादा कोई हार्ड चीज़ नहीं होती। आपको एक डायग्राम नॉर्मल सा जैसा बने ना आपको बना देना चाहिए, ठीक है। देखो इस टाइप से कुछ डायग्राम बनेगा आपका, और यहाँ पे थोड़ा सा ये भी आ रहा है एक, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ मिस तो नहीं हो गया, ऐसे, ठीक है। मतलब समझ में तो कुछ नहीं आ रहा होगा मुझे पता है, अगर आप इसको शेड वेड करोगे, अभी मार्कर से क्या शेड कर सकता हूँ आपको पता ही है ना, तो मार्कर से तो शेड नहीं होगा, बट हाँ आपके लिए रेड मार्कर यूज़ करता हूँ और थोड़ा सा बताते हैं इसको, समझाते हैं इस चीज़ को भी। तो क्या होता है जब हमारा गला है ना, गला यहाँ पे ये वाला हिस्सा, तो गले वाला हिस्सा जो है मेन काम क्या होता है, मेन यहाँ से होता है, जो कुछ भी होना है ना, ये वाली जो है ना, ये वाली अपनी, ये वाली, इसी को दोबारा मार रहा हूँ मैं मार्किंग, ठीक है ना। तो ये वाला जो हिस्सा होता है, तो यहाँ पे ये होता है जब आवाज़ आती है, जब हवा यहाँ से, इसके अंदर से हवा निकलेगी यहाँ से बाहर आगे, और ये हवा बाहर जब निकलेगी तो इन कोशिकाओं से होती हुई निकलेगी, तो ये जो है ना, ये साइड वाले, ये दो, ये जो है बड़े और छोटे होते हैं, मतलब खींच जाते हैं, हवा आने पर प्रेशर होगा ना, तो ये जो है छोटा बड़ा करने का काम करते हैं कोशिका को। ऐसे होता है ना, अब मुड़ी हुई चीज़ है उसको सीधा लगाना है, तो आप इनको जो है लंबा कर दो, थोड़ा सा टाइट कर दो, तो वो अपने आप सीधी हो जाती है। वही काम करता है ये, टाइट कर देते हैं इसको, इस झिल्ली को, और उसके बाद में जो है इससे जब टकराती है वो, तो आवाज़ बनती है, ठीक है। उसके बाद में फिर से ये नॉर्मल हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ये काम करता है हमारा वाक्य अंतर। अब 13वें प्रश्न पे आ जाते हैं। आकाश में तड़ित तथा मेघ गर्जन की घटना एक समय पर हमसे समान दूरी पर घटित होती है। हमें तड़ित पहले दिखाई देती है, मेघ दर्शन बाद में सुनाई देता है। क्या आप इसकी व्याख्या कर सकते हैं? तो बाकी आपको देखो 15वें चैप्टर में बिल्कुल अच्छे से पता लग ही जाएगा कैसे होता है, बट हाँ अभी के लिए समझते हैं। तो जो आवाज़ आती है ना, हवा से आ रही दोनों चीज़ें, तो आवाज़ की स्पीड होती है इतनी, ठीक है, 342 मीटर एक सेकंड के अंदर चली जाती है वो, ठीक है। और वहीं पे एक जो आवाज़ है उसकी, वो आवाज़ की स्पीड है ये, ठीक है। और ये है आपका लाइट की स्पीड, मतलब प्रकाश जो आ रहा है ना, बिजली कड़की, और जो उसकी आवाज़ आई, कड़कने की आवाज़ बाद में आती है और बिजली पहले आ जाती है। तो वो पूछ रहे हैं बिजली पहले क्यों आती है, ऐसा मतलब क्या फ़र्क है, कैसे समझाओ हमें ये चीज़। तो जो आवाज़ है उसकी स्पीड होती है 342 मीटर पर सेकंड, और इसकी स्पीड होती है मीटर
पर सेकंड, ठीक है। हाँ, इतनी ही होती है। तो 3 लाख मीटर पर सेकंड, एक सेकंड में 3 लाख मीटर चली जाती है। अब आप मुझे बताओ खुद ही सोच के कि एक ऐसी चीज है जिसकी 3 लाख मीटर जा रही है एक सेकंड में, और एक 342 मीटर जा रही है एक सेकंड में, तो कौन पहले आएगा? बिजली, ऑब्वियस सी बात है, प्रकाश पहले आ जाएगा। तो ये प्रकाश 3000 मीटर पर सेकंड की स्पीड से नीचे आता है, और उसी वजह से वो हमें एकदम सुनाई दे जाता, मतलब एकदम से दिखाई दे जाता है जैसे वो कड़कती है, लेकिन आवाज 5-6 सेकंडों के बाद आती है। क्योंकि देखो हम इतना तो है नहीं, और अरबों किलोमीटर दूर पड़े नहीं ना, तो हम कितना है 10, 20, 50 किलोमीटर, तो वो जो है 5-6 सेकंड में वो हम तक पहुंच ही जाती है, ठीक है। लेकिन जो फ्लैश जैसे हुई वैसे ही हमें दिख जाती है, ठीक है। तो ये था इसमें। अब इसके अलावा जो है यहाँ पे आगे कुछ नहीं आ रहा, ठीक है। चैप्टर हो गया आपका खत्म, और उम्मीद है मुझे चैप्टर समझ में आया होगा। अब देखते हैं इसके महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। तो ये जो महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर है, 13वां प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये बिजली वाला, कि बिजली जो है तेज आ जाती है और आवाज हमें बाद में सुनाई देती है, ऐसा क्यों होता है, ठीक है। और इसके ऊपर से सवाल भी आ सकता है, सवाल आ सकता है। 5वां 6वां सेम सा ही सवाल है, 5वें वाले को कर लेना, दोनों फार्मूले याद रख लेना आप लोग। फार्मूला तो क्या है, कुछ ईजी है दोनों चीजें, है ना। 5वें वाले को कर लेना, अच्छे से समझ भी लेना। और उसके अलावा जो है यहाँ पे मानव वाक्य अंतर 12वां प्रश्न आ सकता है, 12वें के चांस हैं, ठीक है ना। इसमें से 12वां प्रश्न भी आप कर लेना, और इसके अलावा 5वां प्रश्न और लास्ट का 13वां प्रश्न, ठीक है। ये 3 प्रश्न कर लेना, अभ्यास से आपका लगभग पूरा चैप्टर हो ही जाएगा, ठीक है। कोई ज्यादा खास चीजें बचेंगी नहीं, तीनों चीजें आ जाएंगी। और ये छोटी मोटी डेफिनेशन है वो आपको करने को मिल जाएंगी, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर लेना है। मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना रखे हैं, उसमें एक एक नंबर के जो भी आने के चांसेस है ना, कि ऐसे ऐसे पूछ सकते हैं घुमा के, तो उनको मैंने लिख दिया है। तो अगर आपको भी लगता है कोई क्वेश्चन है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप भी कमेंट करके हमें बता सकते हो कि हाँ सर, मगर अगर आपके पास कोई पेपर है, ठीक है, पिछले साल का हो, तो उसमें अगर आपको लगा कि हाँ इस पार्ट से इंपॉर्टेंट आया है, तो आप हमें बता सकते हो, ठीक है। सो अभी के लिए 12वां प्रश्न अभ्यास का 5वां और 13वां ये प्रश्न कर लो, और बाकी मैंने जो है इंपॉर्टेंट को महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो है पीडीएफ और फाइल रिटर्न में सब कुछ लिख दिया है, डिस्क्रिप्शन का लिंक जरूर चेक कर लेना। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास 8, 9, 10, 11 और 12th क्लास की सभी सब्जेक्ट्स की वीडियोस। अगर आप मिस नहीं करना चाहते तो इस तरफ में सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब कर लो, साथ में घंटी आएगी उसको दबा देना, ताकि कोई भी अपडेट आपसे छूटने ना पाए।